ओके गाइस, ये जो कंप्लीट पीसी बिल्ड है 4,50,000 रुपीज़ का कंप्लीट पीसी बिल्ड है। नमन भाई से उन्होंने क्या क्या अभी कंपोनेंट्स यूज़ किए? CPU हम यूज़ करें AMD Ryzen 9 7950X 3D 16 core 32 threads with up to 5.7 GHz clock speed, 1550 watt titanium SMPS from Thermaltake, 980 Pro 2TB NVMe Gen 4 SSD from Samsung, 32GB 6000 MHz 8GB RAM 6 from XPG, X670 E6 Asus motherboard and RTX 4090 आपका MSI का फ्लैगशिप मॉडल Supreme X liquid cooling। कैबिनेट जो हम यूज़ करें वो है NZXT का H9 Elite ब्लैक कलर में, एंड इसमें हमने लोगों ने मल्टीपल फैंस ऐड ऑन किए हैं टू मेक इट मोर एस्थेटिकली प्लीजिंग। तो टोटल सिस्टम की कॉस्ट है वो 4.5 लाख रुपीज़ है। सिस्टम गेमिंग और एडिटिंग के लिए यूज़ होगा। ओके, तो गाइस अगर मैं कंप्लीट पीसी बिल्ड बाय करना रहेगा तो फैंटम पीसी को जरूर कॉन्टैक्ट कर सकते हो।